तो हाय फ्रेंड्स, टेक्निकल विन चैनल में आपका स्वागत है। जैसा कि कस्टमर ने ये फ़ोन मुझे दिया है कि इसके अगले स्पीकर से और पिछले स्पीकर से दोनों से कम आवाज़ आ रही है। तो इसमें कुछ नहीं करना होता है, सिंपल सी ट्रिक है। देखिए, पहले तो मैं चेक करके दिखा देता हूँ आपको। तो इससे थोड़ी सी कम आवाज़ आ रही है फ़ोन से। तो इसमें सिंपली कुछ नहीं करना होता, एक आलपिन लेनी है आपको और इस तरीके से इसकी छेद देख पा रहे हैं आप, शायद देख पा रहे हो। तो ये छेद जो है इसके खोल देने, डस्ट की वजह से बंद हो जाते हैं। तो बिल्कुल सावधानी से, आराम से, ताकि अंदर जो ईयर स्पीकर लगा हुआ उसका पर्दा ख़राब ना हो। तो फ्रेंड्स, ये साफ़ हो गए। ऐसे ही जो ये पीछे वाला है, इसके भी छेद खोलने हैं आपको। तो ये इसके पीछे वाला तो मैंने साफ़ कर दिया था, तो पीछे वाले से तो सही आ रही है आवाज़, लेकिन ये आगे वाले से अभी भी कम आ रही थी आवाज़। तो इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो अगर जिस भी स्पीकर से कम आए तो उसका जो ये है छेद आपको साफ़ कर देने हैं आलपिन से। और फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।